बच्चों, यह है वल्ट्रा ए सीरीज ट्रैक्टर टॉय। इसे हिंदी में वल्ट्रा ए सीरीज ट्रैक्टर खिलौना कहते हैं। ये अलग अलग रंगों में आता है। ये है वल्ट्रा ए सीरीज ट्रैक्टर टॉय। ये बहुत सुंदर लगता है। देखो बच्चों, ये है क्लास जेरियन ट्रैक्टर टॉय। इसे हिंदी में क्लास जेरियन ट्रैक्टर खिलौना कहते हैं। ये है क्लास एक्सेरियन ट्रैक्टर टॉय। ये बड़े खेतों में काम करता है। ये बहुत शानदार लगता है। देखो बच्चों, ये है महिंद्रा अर्जुन ट्रैक्टर टॉय। इसे हिंदी में महिंद्रा अर्जुन ट्रैक्टर खिलौना कहते हैं। ये है महिंद्रा अर्जुन ट्रैक्टर टॉय। ये खेती के काम में मदद करता है। ये बहुत ताकतवर होता है। देखो बच्चों, ये है जॉन डियर 5310 ट्रैक्टर टॉय। इसे हिंदी में जॉन डियर 5310 ट्रैक्टर खिलौना कहते हैं। ये है जॉन डियर 5310। ये हरे रंग में बहुत सुंदर दिखता है। ये बहुत मजबूत होता है। देखो बच्चों, ये है महिंद्रा ट्रैक्टर। इसे हिंदी में महिंद्रा ट्रैक्टर कहते हैं। ये है महिंद्रा ट्रैक्टर। ये खेती के काम में बहुत उपयोगी है। ये बहुत ताकतवर होता है। देखो बच्चों, ये है स्वराज ट्रैक्टर। इसे हिंदी में स्वराज ट्रैक्टर कहते हैं। ये है स्वराज ट्रैक्टर। ये किसानों के बीच बहुत लोकप्रिय है। ये बहुत मजबूत होता है। देखो बच्चों, ये है जॉन डियर ट्रैक्टर। इसे हिंदी में जॉन डियर ट्रैक्टर कहते हैं। ये है जॉन डियर ट्रैक्टर। ये हरे रंग में बहुत सुंदर दिखता है। ये बहुत शानदार लगता है। देखो बच्चों, ये है सोनालिका ट्रैक्टर। इसे हिंदी में सोनालिका ट्रैक्टर कहते हैं। ये है सोनालिका ट्रैक्टर। ये बड़े खेतों में काम करता है। ये बहुत शक्तिशाली होता है। देखो बच्चों, ये है न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर। इसे हिंदी में न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर कहते हैं। ये है न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर। ये आधुनिक तकनीक वाला ट्रैक्टर है। ये बहुत आकर्षक लगता है। देखो बच्चों, ये है पावर ट्रैक ट्रैक्टर। इसे हिंदी में पावर ट्रैक ट्रैक्टर कहते हैं। ये है पावर ट्रैक ट्रैक्टर। ये खेती के कई काम करता है। ये बहुत मजबूत होता है। देखो बच्चों, ये है आइचर ट्रैक्टर। इसे हिंदी में आयशर ट्रैक्टर कहते हैं। ये है आइचर ट्रैक्टर। ये किसानों के बीच काफी लोकप्रिय है। ये बहुत शानदार लगता है। देखो बच्चों, ये है फार्म ट्रैक ट्रैक्टर। इसे हिंदी में फार्म ट्रैक ट्रैक्टर कहते हैं। ये है फार्म ट्रैक ट्रैक्टर। ये खेतों में तेजी से काम करता है। ये बहुत उपयोगी होता है। देखो बच्चों, ये है कुबोटा ट्रैक्टर। इसे हिंदी में कुबोटा ट्रैक्टर कहते हैं। ये है कुबोटा ट्रैक्टर। ये छोटा लेकिन शक्तिशाली होता है। ये बहुत प्यारा लगता है। देखो बच्चों, ये है मैसी फर्गुसन ट्रैक्टर। इसे हिंदी में मैसी फर्ग्यूसन ट्रैक्टर कहते हैं। ये है मैसी फर्गुसन ट्रैक्टर। ये दुनिया भर में प्रसिद्ध है। ये बहुत ताकतवर होता है। देखो बच्चों, ये है एस्कॉर्ट्स ट्रैक्टर। इसे हिंदी में एस्कॉर्ट्स ट्रैक्टर कहते हैं। ये है एस्कॉर्ट्स ट्रैक्टर। ये खेती के काम आसान बनाता है। ये बहुत मजबूत होता है। देखो बच्चों, ये है कैप्टन ट्रैक्टर। इसे हिंदी में कैप्टन ट्रैक्टर कहते हैं। ये है कैप्टन ट्रैक्टर। ये छोटा और आकर्षक ट्रैक्टर है। ये बहुत शानदार लगता है। देखो बच्चों, ये है सोलिस ट्रैक्टर। इसे हिंदी में सोलिस ट्रैक्टर कहते हैं। ये है सोलिस ट्रैक्टर। ये आधुनिक डिजाइन वाला ट्रैक्टर है। ये बहुत सुंदर लगता है। देखो बच्चों, ये है इंडो फार्म ट्रैक्टर। इसे हिंदी में इंडो फार्म ट्रैक्टर कहते हैं। ये है इंडो फार्म ट्रैक्टर। ये खेतों में अच्छा काम करता है। ये बहुत मजबूत होता है। देखो बच्चों, ये है VST ट्रैक्टर। इसे हिंदी में VST ट्रैक्टर कहते हैं। ये है VST ट्रैक्टर। ये छोटा और शक्तिशाली ट्रैक्टर है। ये बहुत उपयोगी होता है। देखो बच्चों, ये है फोर्स ट्रैक्टर। इसे हिंदी में फोर्स ट्रैक्टर कहते हैं। ये है फोर्स ट्रैक्टर। ये भारी काम करने के लिए जाना जाता है। ये बहुत मजबूत होता है। देखो बच्चों, ये है क्लास ट्रैक्टर। इसे हिंदी में क्लास ट्रैक्टर कहते हैं। ये है क्लास ट्रैक्टर। ये बड़े खेतों में काम करता है। ये बहुत शानदार लगता है। देखो बच्चों, ये है वाल्ट्रा ट्रैक्टर।
इसे हिंदी में वॉल्ट्रा ट्रैक्टर कहते हैं। ये है वेल्ट्रा ट्रैक्टर। ये अलग अलग रंगों में मिलता है। ये बहुत आकर्षक लगता है। देखो बच्चों, ये है प्रीट ट्रैक्टर। इसे हिंदी में प्रीत ट्रैक्टर कहते हैं। ये है प्रीट ट्रैक्टर। ये खेती के लिए बहुत उपयोगी है। ये बहुत ताकतवर होता है।